मैं ABM कामरुज़्ज़मान हूँ। मैं बांग्लादेश ढाका से आए थे। मेरे एक शागिर्द मौलाना मुनीरुज़्ज़मान के वास्ते से और विशाल साहब के साथ और इधर जो रुचि है, रुचि मैडम के साथ हमारे जान पसंद थे, तो हम इधर आए। तो इलाज के लिए जितने इआनत और मदद करना था, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। यहाँ के सारे टॉप टू बॉटम सब के सब हमारी तरफ एक तवज्जो थे, जिससे हम बहुत ही खुश हों इस हस्पताल और इस हस्पताल के जितने सारे इंतज़ामात हैं, हम लोग इत्मीनान हैं और खुश हैं। और मेरे जो ऑपरेशन हुए हैं गले में, उससे जो यह है डॉक्टर यतीन सिटी डॉक्टर मेरे बहुत पसंदीदा डॉक्टर हैं। इसके बिहेव बहुत अच्छा लगा मुझे, और ऑपरेशन भी बहुत अच्छा रहा अल्हम्दुलिल्लाह। ऑपरेशन के बाद एक दिन रहा पड़ा, उससे एक दिन था मैं, और एक दिन के बाद शाम को जबकि रुखसत लेना चाहता हूँ, तब मुझे एक फार्म दिया था वहाँ। एक मैडम एक फार्म ले आया फीडबैक के लिए, गुड या वेरी गुड या पुअर, ये सब मार्क करने के लिए। तो मैं वहाँ बता दिया वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड, सभी वेरी गुड लिख दिया वहाँ, क्योंकि असल में ये कोई ये नहीं क्या कहते हैं, आर्टिफिशियली कुछ भी नहीं कह रहा मैं, दिल से कह रहा हूँ, दिल से ये कह रहा हूँ कि असल में सभी अच्छा रहा। और विशाल सर जो है वो उसका भी मामलात बहुत अच्छा रहा। और क्या कहना, हम तो कल सफ़र है मेरा, हमारा जाना है, फ़्लाइट है सुबह को। तो जब जाएंगे बांग्लादेश पे मेरे दोस्त अहबाब के साथ इस वेंकटेश्वर हॉस्पिटल के बारे में गुफ्तगू चलेगी इंशाअल्लाह।